असलम नाजरीन बैंक और स्टॉक एक्सचेंज का नाम सुनते ही आम तौर पर हराम व हिल और, और जायज़ो नाजायज की बहसें शुरू होती हैं मगर इस्लामी नुक़ नज़र से किसी बहस की ज़रूरत नहीं क्योंकि हम सब जानते ही हैं कि सूद लेना और देना इस्लाम में कती हराम है इस कती हरमत के बावजूद बैंककारी निज़ाम और स्टाक एक्सचेंज की बुनियादी चीज़ें समझना इस दौर की एक इंतहाई अहम ज़रूरत है इसकी वजह यह है कि असर हाजिर की जिस इंतहाई पेश चीदा सरमायादारा निजाम के जेर असर हम अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं ये दोनों चीजें इस निजाम की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं सबसे पहले अगर बैंकों की बात की जाए तो बुनियादी तौर पर इनसे दो तरह के लोगों का वास्ता रहता है एक वो जो अपना पैसा बैंक में जमा करके उस पर सूद लेते हैं और दूसरे वो जो बैंक से कर्जा लेकर बैंक को सूद देते हैं किसी भी बैंक की बुनियाद डालने के लिए एक सरमादार या कुछ सरमादार मिलकर अपने पैसे की सरमाकारी करते हैं असूली तौर पर तो शायद यही सरमाकारी की रकम वो वाद रकम हो सकती है जो बैंक किसी दूसरे को उधार दे सकता है हकीकत में ऐसे नहीं होता एक दफा बैंक बन जाए तो फिर बैंक में सूद लेने की खातिर जमाशुदा रकम को भी अपने सरमाकारी की रकम में शामिल करके उसको भी कर्ज लेने वालों को बतौर कर्ज दे सकता है इस तरह बैंक का असल काम पैसा की मैनेजमेंट बैंककारी दरअसल एक एतमादी चाल है ये किस किस्म की जरिए समझा जा सकता है सरमायाकारी दस आकर दस लाख यानी एक मिलियन रुपए फी सार बैंक में जमा कराते हैं सार्फिन की तरफ से जमाशुदा रकम भी सरमाकारी के खाते में डालकर बैंक के पास मज मुई सरमायाकारी की रकम दो करोड़ रुपए हो जाती है इसके बाद तीन सारे आकर बैंक से मजमूरी तौर पर डेढ़ करोड़ का कर्ज ले लेते हैं और यूं बैंक के पास सिर्फ पचास लाख बाकी रह जाते हैं अब अगर पैसा जमा करने वालों में से दो तीन सार्फ़ को यह गुमान हुआ कि बैंक हमारे पैसे वापस नहीं कर सकता और वह आकर अपना पैसा बैंक से निकलवाना चाहें तो बैंक को उनके पैसे वापस करने में कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी दूसरी तरफ अगर दस के जो पैसा तो मा कराने वाले को बैंक पर बदगुमानी लाइक हो और अपना पैसा वापस लेना चाहें तो बैंक उनके पैसे वापस नहीं कर सकेगा गोया अगर ज़्यादा लोगों ने यह सोचा कि बैंक हमारे पैसे वापस नहीं कर सकता तो वाकयाता बैंक उनके पैसे वापस नहीं कर सकता अगर ज्यादा लोगों ने सोचा कि बैंक हमारे पैसे वापस कर सकता है तो वह वाकयातान वापस कर सकता है चूंकि आमतौर पर बहुत ज्यादा बैंक को बैंक पर शक नहीं होता इसलिए बैंक चलते रहते हैं सार्फीन को पैसे वापस करने के लिए सरमाकारी का कुछ हिस्सा बैंक अपने पास लिक्विड रिसोर्स यानी करेंसी या जल्द ही करेंसी में तब्दील होने वाली चीज़ें जैसे सरकारी बाड्स वगैरह की शक्ल में रखते हैं और आसानी से बेच कर पैसे वापस मांगने वालों को पैसे वापस करते हैं बिलफर्ज़ ज़्यादा लोगों को बैंक पर शक हो भी जाए तो अमूमी हालात में फिर भी बैंक किसी दूसरे बैंक से कर्ज़ लेकर उनके पैसे वापस कर सकता है इसलिए इस अकसाम की बदगुमानियों से सिर्फ उस वक्त मसला हो सकता है जब सब बैंकों के सार्फी को शक हो कि हमारे पैसे वापस नहीं मिल सकते ऐसी सूरत हाल से बचने के लिए सबसे अहम किरदार सेंट्रल बैंक पाकिस्तान की सूरत में स्टेट बैंक का है ये वो वहाद बैंक है जो कैश फ्लो यानी लिक्विडिटी फ्लो का मसला हल कर सकता है जिस बैंक को भी इस किस्म का मसला होगा उसके असासु में लोगों को उधार दी हुई रकम तो होती है मगर उसे जल्दी हासिल करना बैंक के बस में नहीं होता अगर सार्फिन का एतमाद खोने वाले बैंक का दिया हुआ कर्जा अपना पैसा वापस मांगने वाले सार्फिन के पैसों से ज्यादा हो तो सेंट्रल बैंक उसकी भरपूर मदद करता है और यूं बैंक ऐसी सूरत हाल से बासानी निकल जाता है दूसरी तरफ अगर बैंक के सारे नान लिक्विड रिसोर्सेज यानी वो असासे जो जल्दी करंसी में ना बदले जा सकें भी इतने ना हों जितने पैसे वापस मांग रहे हूँ तो फिर बैंक का दिवालिया निकल जाता है दिवालिया निकलने से पहले आमतौर बैंकों को एक हद तक बेल आउट करती है बेल आउट के अमल में गवर्नमेंट इतना पैसा उस बैंक में जमा करती है जितने पैसे की उस बैंक को जरूरत होती है ताकि वापस मांगने वाले सार्फी के पैसे वापस किए जा सकें सरकार की तरफ से बेल आउट की यकीन दहानी बैंकों पर सार्फी के अतमाद को बहाल रखता है यूं बहुत बेल आउट करने की नौबत पेश ही नहीं आती आमतौर पर सरकार बेल आउट इंश्योरेंस की हद मुकर जिसका मतलब यह होता है कि इतनी रकम तक गवर्नमेंट बैंक को दे सकती है और फिर बैंक भी उससे ज्यादा कर्जे नहीं दे सकते दिवालिया से बचने का एक और तरीका ख़तरे को एक हद से कम रखना होता है इस तरीके में किसी बैंक में जितना पैसा उसके मालिकों यानी शेयर होल्डर्स ने लगाया होता है उसकी एक मखसूस शराह से ज्यादा कर्ज वो बैंक ने नहीं दे सकता इन सब इकदाम के अलावा दिवालिया से बचने के लिए मौजूदा दौर में एसेट बैक सिक्योरिटी के साथ कर ले जाते हैं कर्जा देने के लिए एक ऐसी कम लिक्विड चीज जिसे जल्दी खर्च ना किया जा सके जैसे मकान वगैरह सिक्योरिटी के तौर पर रखी जाती है इस तरीके को मार्गेज भी कहा जाता है इस तरह के तरीकों की वजह से आम तौर पर बैंकों को सबसे ज्यादा फायदा होता है क्योंकि उनके सर पर किसी दिवालिया निकलने का खतरा नहीं होता इस तरह बैंक बाकी सब कंपनियों से ज्यादा ताकतवर और मुनाफा बख्श बन जाते हैं जिसकी वजह से जहीन लोग नौकरी के लिए बैंकों की तरफ दिलचस्पी लेते हैं बैंकों की इस इजारा का नुकसान यह होता है कि ऐसे कीमती लोग जिन्हें किसी और अहम जगह पर ईजादात जैसी अहम चीजें करनी चाहिए वो भी ज्यादा पैसे मिलने की वजह से बैंकों में काम करने को तरजीह देते हैं मुझे यकीन है कि आपने बैंकों के नामों के साथ लिमिटेड लिखा हुआ भी जरूर देखा होगा दिवालिया निकलने की सूरत में इस लिमिटेड लफ्ज की असल अहमियत सामने आती है नाम के साथ इस इजाफे का मतलब यह होता है कि दिवालिया होने की सूरत में बैंक मालिकान सिर्फ अपनी سرمایہ की रकम खोएंगे इसके अलावा इनको कोई नुकसान नहीं होगा बैंक मालिकान यानी शेयर होल्डर्स अपनी कोई और जायदाद या कंपनी वगैरह बेचकर सारफीन की रकम वापस करने के پابند नहीं होंगे और यूं जिसके पैसे डूब गए डूब गए सरमायादाराना निज़ाम में स्टॉक मार्केट वो जगह है जहां कंपनियों के शेयर खरीदे और बेचे जाते हैं ऐसी तमाम कंपनियां जिनके शेयर स्टॉक मार्केट में ख़रीदे और बेचे जाएं वो पब्लिक कंपनियां कहलाती हैं किसी भी पब्लिक कंपनी की तरह पब्लिक बैंकों के शेयर्स भी स्टॉक मार्केट में ही बेचे और ख़रीदे जाते हैं स्टॉक मार्केट में शेयर्स के अलावा कंपनियां भी बेची और ख़रीदी जाती हैं कंपनी ख़रीदने का आम तौर पर ये मतलब नहीं होता कि किसी फर्द ने कंपनी के तमाम के तमाम शेयर खरीद लिए बल्कि अगर कोई शख्स एक हद से ज्यादा शेयर खरीदे तो कंपनी की पॉलिसियाँ उसकी मर्जी से ही बनती हैं इसलिए ऐसे फर्द को किसी हद तक कंपनी का मालिक समझा जाता है उस मखसूस हद से ज़्यादा एक कंपनी के शेयर खरीदने को एक्विजिशन कहते हैं किसी भी स्टॉक एक्सचेंज में कीमतों के उतार चढ़ाव का अंदाज़ा स्टॉक मार्केट इंडेक्स से होता है स्टॉक मार्केट इंडेक्स में आमतौर पर स्टॉक एक्सचेंज की सिर्फ चंद एक अहम कंपनियां शामिल होती हैं इन कंपनियों की साइज को मलहूे खातर रखते हुए उतार चढ़ाव का हिसाब लगाया जाता है इंडेक्स में पॉइंट से मुराद आम शेयर की कीमत में कमी बेसी ली जाती है पाकिस्तानी स्टॉक एक्सचेंज में हंड्रेड इंडेक्स के जरिए मार्किट के उतार चढ़ाव को जांचा जाता है इंडेक्स के साथ हंड्रेड का मतलब यह है कि इस इंडेक्स में मार्किट की सिर्फ सौ कंपनियाँ शामिल हैं और इन कंपनियों के उतार चढ़ाव से मार्किट के मजमुई रुझान को परखा जा रहा है नाजरीन आज की वीडियो में इतना ही अगर आप के मतलब और वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस प्लेलिस्ट पर क्लिक करें कमेंट करके अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा आपका बहुत बहुत शुक्रिया